यह दो युवा खांसी बुखार से परेशान थे। 2 दिन में मैंने इनको लाभान्वित किया है वन औषधि, आयुर्वेदिक औषधि और कुछ पतंजलि की औषधियाँ खिलवाकर। अभी आपकी कैसी तबीयत? अच्छी है? बिल्कुल ठीक है, एकदम बढ़िया। खांसी है? नहीं है। किससे कम हुई? 2 दिन में ही आप आयुर्वेदिक औषधि से ठीक हो गया। आपकी कम हो गई किससे? आयुर्वेदिक औषधि से। आयुर्वेदिक औषधि, वन औषधि से। अभी अच्छे है ना तबीयत? अच्छा है। बढ़िया। ओम।